इस टीवी में आवाज़ की प्रॉब्लम है, कैसे दूर करेंगे देख लेते हैं इस वीडियो में। इसमें साउंड की आईसी यहाँ पर लगी हुई है, तो साउंड की आईसी में फॉल्ट हो सकता है इसकी सप्लाई में प्रॉब्लम हो। यहाँ पर हेडफोन का सॉकेट लगा हुआ है, उसमें प्रॉब्लम हो सकती है, तो चेक कर लेते हैं क्या है इसमें खराबी। यहाँ पे हम साउंड की सप्लाई चेक कर 12 वोल्ट यहाँ पर एकदम कंप्लीट है, मतलब साउंड की सप्लाई से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं है इसमें। ये आईसी ख़राब है। ईयरफोन सॉकेट का प्रॉब्लम है या नहीं देखने के लिए हम क्या करेंगे, इस पिन को अंदर बाहर करेंगे और देखेंगे कहीं इससे आवाज़ आ जाती है। 2 घंटे बाद यहाँ आवाज़ आ सकती है, हमें सॉकेट